तो दोस्तों गुड मॉर्निंग। सुबह के 6 बज रहे हैं और मैं और डोगेश निकल आए हैं बोट राइड पे। वाह क्या सीन है यार। डोगेश ने बोला बोट के कोने पे चल भाई, अच्छा व्यू आएगा। और अब भाई हम दोनों गंगा मैया की गोद में हैं। दोस्तों गंगा के किनारे देखो हमें कौन मिला है। हिमालय से सीधा बनारस हुए हमारे यति दादा। दादा प्रणाम। नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। दोस्तों लिम्पांग को पहाड़ से चला था, सोचा बाबा से मिलने पहले बनारस की हवा खा लूं।